السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا، اس شخص کے لیے ہلاکت ہے جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، ہلاکت ہے، ہلاکت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، تم ایمان کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتے یہاں تک کہ مذاق میں بھی جھوٹ بولنا نہ چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور ساری امت کو سچ بولنے والا بنا دے۔ سچ اللہ کو بہت ہی پسند ہے اور دنیا اور آخرت میں بڑی کامیابی اور انعامات اس عمل کے ذریعے سے ملیں گے۔ امید کرتا ہوں سارے بچے نمازوں کا اہتمام کر رہے ہوں گے اور روزانہ اپنا قرآن پاک کا سبق بھی ضرور پڑھتے ہوں گے۔ انشاءاللہ ٹوڈے وی ول بی اسٹارٹ میتھمیٹکس آن لائن لیکچر نمبر 12، چیپٹر نمبر 10، ٹائم، ٹاپک Conversion of hours and minutes. I am your mathematics teacher. My name is Nadeem Ahmed Khan. Inshallah, today we will be able to get the concept of conversion of hours and minutes. Dear children, now take out your page number 228 of book 3. Question number 5. A birthday party lasted for 185 minutes. What was the duration in hours and minutes? اس سوال میں بات کہی جا رہی ہے کہ برتھ ڈے پارٹی، سالگرہ کی تقریب 185 منٹس تک جاری رہی۔ اب آپ اس کا ڈیوریشن آرز اور منٹ میں کیا تھا؟ اب دیکھیں 180 منٹس از ایکول ٹو ڈیش منٹس پلس ڈیش منٹس۔ تو یہ دیکھیں کیا لکھا ہے آپ کی بک میں، 60 minutes is equal to 1 hour. 120 minutes is equal to 2 hours. اب 120 میں اگر ہم 60 اور ایڈ کر دے تو کتنا ہو جائے گا، 180. تو ڈیش منٹس از اکول ٹو 3 آر، 3 گھنٹے میں کتنے منٹ ہوتے ہیں، 180. تو یہاں آپ 180 اس بلینک میں لکھ دیجئے۔ اب 185 minutes is equal to dash minutes plus dash minutes. تو اس کے قریبی 185 کا قریبی نمبر کیا ہو گیا، 180. تو اس بلینک میں آپ لکھ دیجئے 180 اور اس میں 5 اور یہاں لکھ دیجئے تو کتنا ہو جائے گا، 185 minutes. اب 180 minutes کو ہم آر میں کنورٹ کریں گے تو کتنا ہو جائے گا، ابھی آپ نے یہ دیکھا تھا 180 minutes is equal to 3 hour. تو اس بلینک میں آپ کیا لکھ دیجئے، 3 hour اور 5 as it is لکھ دیجئے۔ تو 185 minutes میں کتنے hour اور کتنے منٹ ہو گئے، 3 hour 5 minutes. This is your answer. Question number 6. A plane flight lasts for 250 minutes. Write the duration in hours and minutes. اس سوال میں بات کہی جا رہی ہے کہ ہوائی جہاز plane flight 250 minutes تک جاری رہتی ہے۔ اب اس کا آپ جو 250 minutes کا جو duration ہے وہ hours اور minutes میں لکھیں۔
आप ये देखिए 250 मिनट्स इज इक्वल टू डैश मिनट्स प्लस डैश मिनट्स. वी नो दैट 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स, 2 आवर इज इक्वल टू 120 मिनट्स, 3 आवर इज इक्वल टू 180 मिनट्स और 4 आवर इज इक्वल टू 240 मिनट्स. तो इस ब्लैंक पे आप लिख दीजिए 240 मिनट्स और प्लस इस ब्लैंक में लिख दीजिए 10 मिनट्स. तो आप देखेंगे 250 मिनट्स, 240 मिनट्स प्लस 10 मिनट्स किसके बराबर हो गए, 250 मिनट्स के. अब 250 मिनट्स को आर में और मिनट्स में हमें चेंज करना है. तो अब ये देखिए 240 मिनट्स किसके बराबर होते हैं, 240 मिनट्स इज इक्वल टू 4 आर. तो इस ब्लैंक में हम क्या लिख देंगे, 4 आर और 10 मिनट्स जो है वो एज इट इज लिख देंगे. तो ड्यूरेशन जो था फ्लाइट का प्लेन का वो आवर्स और मिनट में कितना हो गया, 4 आवर्स 10 मिनट्स. दिस इज योर आंसर. क्वेश्चन नंबर 7, अ म्यूजिशियन परफॉर्म्ड फॉर 200 मिनट्स, हाउ लॉन्ग डिड ही परफॉर्म इन आवर्स एंड मिनट्स. इस क्वेश्चन में, सवाल में ये बात कही जा रही है कि एक म्यूजिशियन मौसीकार ने 200 मिनट्स तक परफॉर्म किया, उसने घंटों और मिनट में कितनी देर परफॉर्म किया. अब 200 मिनट्स इज इक्वल टू डैश मिनट्स प्लस डैश मिनट्स. वी नो दैट 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स, 2 आवर इज इक्वल टू 120 मिनट्स, 3 आवर इज इक्वल टू 180 मिनट्स. तो अब ये 200 के करीब हो गया 180. तो इस ब्लैंक में आप लिख दीजिए 180 मिनट्स, यानी 3 आवर के बराबर होता है. प्लस अब 180 में यहाँ पे 20 मिनट्स लिख दीजिए. तो ये देखिए 180 मिनट्स प्लस 20 मिनट्स किसके बराबर हो गए, 200 मिनट्स के. अब 180 मिनट्स को हम आर में कन्वर्ट करते हैं. तो अभी हमने आपको बताया कि 3 आर, 180 मिनट्स इज इक्वल टू 3 आर. तो यहाँ पे हम ब्लैंक में क्या लिख देंगे, 3 आर और 20 एज इट इज इस ब्लैंक में लिख देंगे. तो अब म्यूजिशियन ने कितनी देर आवर्स और मिनट्स में परफॉर्म किया, 3 आवर्स 20 मिनट्स. दिस इज योर आंसर. डियर चिल्ड्रन, Now take out your page number 228 of book 3. Page number 228 of book 3. Question number 1. Write in minutes. Minutes mein likhiye. Part A. 2 hours 40 minutes. अब प्यारे बच्चों इसे हमें मिनट्स में लिखना है. अब इसका सोल्यूशन हम किस तरह करेंगे, वी नो डैट 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स, ये हम सबसे पहले लिख देंगे. अब 2 आवर इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाइड बाय 60 मिनट्स. अभी आप फर्क में देखिए, 60 को आप 2 से मल्टीप्लाई कीजिए, 200, 2612, कितना आ गया 120. तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 60 मिनट इज इक्वल टू 120 मिनट्स. अब 2 आर के कितने आ गए, 120 मिनट्स प्लस इसके साथ क्या है, 40 मिनट्स. अब इन दोनों को क्या कर दे, 120 मिनट्स प्लस 40 मिनट्स ऐड कर दीजिए. ये रफ फर्क में देखिए 120 लिखा हुआ है, फिर प्लस की साइन है, फिर 40 लिखा हुआ है. अब 0 में 0 ऐड किए 0,
टू में फोर ऐड किए सिक्स, और वन एज इट इज, तो कितना आ गया 160. तो 120 मिनट्स प्लस 40 मिनट्स इज इक्वल टू 160 मिनट्स. दिस इज योर आंसर. पार्ट बी, 4 आवर्स 35 मिनट्स. अब इसे हमने मिनट्स में कन्वर्ट करना है, तो अब सॉल्यूशन इसका इस तरह है, 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स, 4 आवर इज इक्वल टू 4 मल्टीप्लाइड बाय 60. आप रफ वर्क में आप आइए और 60 को 4 से मल्टीप्लाई कीजिए, 400, 4 6 are 24, 240. 4 मल्टीप्लाइड बाय 60 मिनट्स इज इक्वल टू 240 मिनट्स. तो 4 आवर किसके बराबर हो गए, 240 मिनट्स के. फिर प्लस इसके साथ क्या है, 35 मिनट्स, वो लिख दीजिए. अब 240 मिनट्स प्लस 35 मिनट्स, आप रफ वर्क में आइए, 240 मिनट्स प्लस 35 मिनट्स, 0 में 5 ऐड किए 5, 4 में 3 ऐड किए 7, और 2 एज इट इज 275 मिनट्स. 240 मिनट्स प्लस 35 मिनट्स इज इक्वल टू 275 मिनट्स. दिस इज योर आंसर. पार्ट सी, 3 आवर 15 मिनट्स. इसे हमें मिनट्स में कन्वर्ट करना है. वी नो दैट 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स, 3 आवर इज इक्वल टू 3 मल्टीप्लाइड बाय 60 मिनट्स. तो अब आप रफ वर्क में देखिए, 60 को 3 से मल्टीप्लाई कीजिए, 300, 3 6 are 18, तो कितना आया 180. 3 मल्टीप्लाइड बाय 60 मिनट्स इज इक्वल टू 180 मिनट्स. तो 3 आवर किसके बराबर हो गए, 180 मिनट्स के. फिर प्लस 15 मिनट्स इसके साथ, 15 मिनट्स एज इट इज लिख दीजिए. अब दोनों को ऐड कीजिए, 180 प्लस 50, 0 में 5 ऐड करें 5, 8 में 1 ऐड करें 9, 1 एज इट इज, तो कितना आ गया 195. 180 मिनट्स प्लस 15 मिनट्स इज इक्वल टू 195 मिनट्स. तो 3 आवर 15 मिनट्स में कितने मिनट्स होते हैं, 195 मिनट्स. दिस इज योर आंसर. डियर चिल्ड्रन, डू योर होम असाइनमेंट विथ नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग इन योर मैथमेटिक्स नोटबुक. क्वेश्चन नंबर 2, राइट इन आवर्स एंड मिनट्स. आवर्स और मिनट्स में लिखिए. पार्ट ए, 95 मिनट्स. अब इसका सॉल्यूशन कैसे है, वी नो दैट 60 मिनट्स इज इक्वल टू 1 आवर, 95 मिनट्स इज इक्वल टू, अब देखिए 95 के करीब क्या है 60, तो यहां लिख दीजिए 60 मिनट्स, और प्लस 35 मिनट्स. अब आप देखिए रफ वर्क में, ये लिखा हुआ है 60 और ये 35, ऐड कीजिए इनको, 0 में 5 ऐड करें 5, और 6 में 3 ऐड करें 9, तो ये कितने हो गए 95 मिनट्स. तो 60 मिनट्स प्लस 35 मिनट्स किसके बराबर हो जाते हैं 95 के. अब 60 मिनट्स को आप आर में चेंज कर दें, तो 60 मिनट्स इज इक्वल टू 1 आवर प्लस 35 मिनट्स. तो 95 मिनट्स में कितने आर और कितने मिनट्स होते हैं, 1 आवर 35 मिनट्स. दिस इज योर आंसर. डियर चिल्ड्रन,
match your solution to it. Dear children, match your solution to it. This is your home assignment. Dear children, do question number 1 and question number 2 on page number 228 of book 3 in your mathematics notebook. Jazakallahu khairan.